Morning students, welcome back to the class 12 subject business study. Today we are going with the last part of topic number 4, and we will go with the last concept as impact of government policies, as demonetization is not been there as per new revised syllabus. Demonetization will not be taught. Today we will go with the last topic, impacts of government policy. Before starting that, what we have covered in this chapter, we will go with that. Let's go with the topic. First, we have started as what we have done. We will see as a recap what we have done in this chapter. So first, we have started with the business environment meaning. So meaning is necessary. That's why I'll read it again, that meaning. Business environment means the sum of total of all individual institutes and the other force that are outside the control of business environment, but they may affect its performance, is known as business environment. ऐसा environment जिसके अंदर individual, institution या other forces like natural calamities which are not under the control of business environment, which affects the business performance also, is known as business environment. So I hope we have done this in earlier video as business environment part. Next, we have seen in that same video features of business environment. I'll not go in detail with what we have done, but I'll go with the rough what we have seen. The first point was totally of an external force. As we have seen this topic, as business environment is an external force which cannot be controlled by business organizations. It occurs by nature, by other competitions, that we have seen in the video of earlier videos of this chapter. Point number two is specific and general force. Point number three is interrelatedness. Point number four is dynamic. Point number five is uncertainty. Point number six is complexity. Point number seven is relatively. These 7 points we have been seen in detail as a revision part in earlier videos. So we will go with the other part as an importance of business environment. We have gone through with the next video, means part number two. In that we have gone with the importance and dimensions of business environment. Here we go with the importance of business environment. So we have seen the first point, business environment enables the firm to identify the opportunity to get the first mover advantages. Then second point we have seen, it helps the firm to identify the threat and early warning signal. Point number three we have seen, it helps in tapping useful resources. Then we have seen point number four, it helps in coping with the rapid changes. Then we have seen point number five, it helps in assisting in planning and policy formulation. And then we have seen the sixth point, it helps in improving performance. We have seen what kind of business environment helps us. First, business environment identifies us what to do and what not to do and take the advantages as first mover. Then business environment also helps us in identifying the threats and giving a warning signal to improve that particular issues. Then business environment helps in utilizing the resources very carefully, and a business environment also helps us to make us coping up with the rapid changes, as you know that market is uncertain. Then because of that business environment, we can assist and plan our policies and different terms and regulations for making a competition more powerful to market. Next is improved performance. Here we have seen that in improving performance, we can go with the certain concept where we can change related to technology, product improvement, whatever the needs are being framed by the organizations or market demand, we change it accordingly and make it useful as a resource. That business environment helps everywhere to grow.
Next part is dimension. We have seen the fourth point as dimension of a business environment. The dimension was economical environment, social environment, political environment, technological environment, and legal environment. These five environments where business environment gets affected. कुछ ऐसे environments होते हैं जिसमें business को impact होता है. जैसे economical related to money, money environment या changes in environment, capital related issues यहाँ पे हो सकते हैं, तो उसको कैसे change करना चाहिए. Social welfare related issues होते हैं या change in taste and preference of the customer होता है, उसको कैसे handle करना है, वो सब कुछ यहाँ पर आता है. उसके बाद में है technological environment. टेक्नोलॉजी मशीनरीज में एडवांसमेंट आ गया, आउटडेटेड मशीनरीज को निकाल देते हैं, न्यू टेक्नोलॉजीज आती है, उससे नए नए प्रोडक्ट्स आते हैं, तो ये भी इम्पैक्ट करता है आपके एनवायरनमेंट को. फिर पॉलिटिकल एनवायरनमेंट की बात करते हैं तो चेंज इन गवर्नमेंट पॉलिसीज, रूल्स एंड रेगुलेशन, टैक्स इंक्रीजेस. देन पॉइंट नंबर फाइव जो है वो लीगल एनवायरनमेंट रिलेटेड है. तो लीगल एनवायरनमेंट रिलेटेड के अंदर हम लोग जब बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ पॉलिसीज आ जाती हैं जिससे आप लीगली आपको रजिस्टर होना पड़ता है या आपको प्रोडक्ट जो है वो लीगली बाहर जाता है, तो वो सारे टर्म्स रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जाते हैं और इससे बिजनेस एनवायरनमेंट को इम्पैक्ट होता है. उसके बाद में हमने देखा इकोनॉमिक एनवायरनमेंट इन इंडिया. फिर उसके बाद में हमने देखा ब्रांचेस ऑफ न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी. उसके अंदर हमने लिबरलाइजेशन पढ़ा, फिर प्राइवेटाइजेशन पढ़ा, फिर ग्लोबलाइजेशन पढ़ा. ये सारा कॉन्सेप्ट हमने लास्ट वीडियो में किया था. सो आज जो हम लोग करने वाले हैं वो टॉपिक है इम्पैक्ट ऑफ गवर्नमेंट पॉलिसीज. गवर्नमेंट पॉलिसीज की वजह से क्या क्या इम्पैक्ट होता है बिजनेस के अंदर वो हम लोग देख रहे हैं, या बिजनेस एनवायरनमेंट में क्या क्या होता है. तो पहला पॉइंट है इंक्रीजिंग कॉम्पिटिशन. गवर्नमेंट पॉलिसीज होने की वजह से या चेंजेस आने के बाद में बिजनेस एनवायरनमेंट में सबसे पहला पॉइंट हमारा जो हो रहा था वो इंक्रीजिंग कंपटीशन, चेंजिंग इन द रूल्स ऑफ इंडस्ट्रियल लाइसेंसेस एंड एंट्रीज ऑफ फॉरेन फर्म्स. इंडियन मार्केट हैज इंक्रीज्ड मार्केट कंपटीशन इन इंडिया. अब ये पॉइंट को मैं अगर आपको कहने की कोशिश करूँ कि आफ्टर ग्लोबलाइजेशन, आफ्टर LPG, आफ्टर न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज, जो लाइसेंसिंग की पॉलिसीज थी या जो रूल्स एंड रेगुलेशंस थे वो उसको रिड्यूस कर दिए गए, और वो रिड्यूस करने के बाद में फॉरेन कंट्री के जो एम्प्लॉयज थे या फॉरेन कंट्री की जो ऑर्गेनाइजेशंस थी वो इंडियन मार्केट में आई, और इंडियन मार्केट में आने के बाद में उसने कॉम्पिटिशन जनरेट किया लोकल मार्केट्स के लिए या लोकल इंडस्ट्रीज के लिए. तो यहाँ पर बिजनेस एनवायरनमेंट के अंदर चेंजेस ये थे कि फॉरेन कंट्री के जो लोग थे वो इंडिया में आके अपना बिजनेस स्टैब्लिश कर चुके थे, और वो बिजनेस स्टैब्लिश करने की वजह से जो लोकल इंडियन मार्केट था उन लोगों के लिए कॉम्पिटिशन बढ़ गया. तो ये कॉम्पिटिशन बढ़ने की वजह से ही, आपके गवर्नमेंट पॉलिसीज के इम्पैक्ट की वजह से ही हमारे इधर इंडिया के अंदर मार्केट के अंदर कॉम्पिटिशन बढ़ गया. और कंपटीशन कोई नॉर्मल लेवल का नहीं था, इसके अंदर मनी रिलेटेड इश्यूज, उसके बाद में प्रोडक्ट क्वालिटी रिलेटेड इश्यूज, टेक्नोलॉजिकल इश्यूज, बहुत कुछ थे इसमें. नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं वो है मॉडर्न डिमांडिंग कस्टमर्स, मोर डिमांडिंग कस्टमर्स. अब आपको पता है कि मार्केट में जब तक डिमांड नहीं होगी तब तक आपका प्रोडक्ट बिकना नहीं है. तो यहाँ पर क्या हुआ कि वेल इन्फॉर्म्ड कस्टमर्स आर मोर डिमांडिंग. Increased competition in the market gives consumer wide choice of different products at reasonable price. यहाँ पर क्या हुआ कि market के अंदर आपके product की demand बढ़ गई, और जब market में आपके product की demand बढ़ी तो आपने competition को और बढ़ाया, और जब competition बढ़ा तो आपके customer के choices जो है वो और बढ़ने लगे, और customer के choices जब बढ़ने लगे तो product की quality और improve होने लगी, और क्वालिटी इंप्रूव हुई एट रीजनेबल प्राइस पे तो और भी उसकी डिमांड या उसकी एनहांसमेंट बहुत ज़्यादा हाई हो गई थी. एग्जाम्पल अगर हम लोग देखते हैं तो बिग बाजार आज बहुत ज़्यादा फेमस ब्रांड्स में से एक है, जिसके अंदर हम लोग सुपरमार्केट हम इसे कहते हैं. सुपरमार्केट की डिमांड इतनी हाई इसलिए थी क्योंकि ये प्रोडक्ट जो बेचता था वो लो लेवल की लो प्राइस पे बेचता था, या मार्केट प्राइस से बहुत ही कम भाव में वो बेचता था, इसलिए वो प्रोडक्ट की वैल्यू भी थी, ब्रांड था वो, और ब्रांड की वजह से उसके मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा प्रोडक्ट्स चलते भी थे.
जब हम लोग बात करते हैं कोई एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के रिलेटेड, तो सॉल्ट का एग्जांपल आप ले सकते हो। सॉल्ट तो कितने सारे कंपनी बनाती है, लेकिन फेमस कौन कौन से है? टाटा हो गया। टाटा का बहुत ज़्यादा डिमांड चलता है। क्यों चलता है? क्योंकि वो एक क्वालिटी स्टैंडर्ड प्रोडक्ट प्रोड्यूस करता है सॉल्ट में, और वो वाइड रेंज ऑफ कॉम्पिटिशन के अंदर सबसे लो प्राइस चार्ज भी करता है, इसलिए उसका प्रोडक्ट डिमांड में भी है और लोग उसको खरीदते भी है रीजनेबल प्राइस पर, और उसकी क्वालिटी जो होती है वो भी बहुत अच्छी होती है। नाउ वी विल गो विद द पॉइंट नंबर 3, रैपिड चेंज इन टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट। गवर्नमेंट पॉलिसीज के अंदर ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता था बिजनेस एनवायरनमेंट को, ये चेंजेस हमेशा होते रहते थे। तो इंक्रीज कॉम्पिटिशन फोर्स द फर्म टू डेवलप न्यू वेज टू सर्वाइव एंड ग्रो इन द मार्केट, क्योंकि नए नए टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट्स आने लगे, नए नए थिंग्स आने लगे, अपग्रेडेड टेक्नोलॉजीज आने लगे, तो इससे क्या होने लगा, एक कॉम्पिटिशन के अंदर और बहुत ज़्यादा बोलते हैं कि हम लोग बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालने लगे, और एफर्ट्स इस तरह से डालने लगे कि हमारे जो सर्वाइवल एंड ग्रोथ का जो पॉलिसी था उसके अंदर हम लोगों ने कॉम्पिटिशन बेस करने के लिए नई नई टेक्नोलॉजीज आना शुरू किया, और नए नए टेक्नोलॉजीज लाने के वजह से हम लोगों ने नए नए मैथड्स सीखे, और नए नए मैथड्स नए नए वे से हम लोग अब सर्वाइव कर रहे हैं मार्केट के अंदर, और जब हम सर्वाइव कर सकते हैं तो ग्रोथ भी कर सकते हैं मार्केट के अंदर विद द हेल्प ऑफ टेक्नोलॉजिकल चेंजेस। नेसेसिटी ऑफ चेंज, पॉइंट नंबर 4 जो है वो आपकी नेसेसिटी ऑफ चेंज की है। आफ्टर 1991 द मार्केट फोर्स हैज बिकम टर्बुलेंट एज अ रिजल्ट ऑफ which the enterprise have to continuously modify their operations. 1991 के बाद में LPG आ गया, liberalization, privatization and globalization, और forcefully market के अंदर बहुत सारा changes आने लगे, और उसका impact क्या हुआ, जो enterprises थे या जो organizations थी वो सारी organizations को बहुत मेहनत करनी पड़ी, बहुत सारे नए नए changes लाने पड़े, उनकी policies में change लाना पड़ा, और ऑपरेशन लेवल के ऊपर भी उनको बहुत मेहनत करनी पड़ी, बहुत मॉडिफिकेशन उन्होंने किए, और मॉडिफिकेशन करने के बाद वो कॉम्पिटिशन क्रिएट कर सके, तो ये सब चीज़ें होने लगी कि चेंजेस अगर आप नहीं करते तो आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे, तो चेंजेस करना नेसेसरी है। 1991 के बाद में प्राइवेटाइजेशन को मोर इम्पोर्टेंस मिली, वेयर एज पब्लिक सेक्टर को हम लोगों ने धीरे धीरे बाईपास कर लिया, उसको हटा दिया गया, तो ये पॉसिबल है। पॉइंट नंबर 5 इज नीड्स ऑफ डेवलपिंग ह्यूमन रिसोर्सेज। जब हम लोग नीड्स की बात करते हैं तो ह्यूमन रिसोर्सेज कैसे डेवलप होंगे, द चेंजिंग मार्केट ऑफ टूडेज रिक्वायर्स पीपल विथ हाई कॉम्पिटेंस एंड ग्रेट कमिटमेंट, हैंस देयर इज अ नीड ऑफ डेवलपिंग ह्यूमन रिसोर्सेज। आजकल आपको पता है कि मार्केट कंडीशन जो है वो हर बार चेंज होती है, और हर रेगुलर इंटरवल के बाद में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स होते हैं मार्केट कंडीशंस के अंदर, तो इसको हैंडल करने के लिए आपके पास पीपल वैसे होने चाहिए जो हाईली कॉम्पिटेंट हो, बहुत ही ज़्यादा चेंजिंग एनवायरनमेंट के साथ में वो एडजस्ट हो जाए, और वो कुछ ऐसी पॉलिसीज लेकर आए जो एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है उसको वो स्टेबल कर दें विद अ ग्रेट कमिटमेंट। और ग्रेट कमिटमेंट मतलब यहाँ पे 9 to 8 का जॉब नहीं होता है, 9 to 6 का जॉब नहीं, वो कमिटेड ऐसे होते हैं कि अपना काम अगर वो चालू करें तो 12 hours, 13 hours, 14 hours भी लगा सकते हैं, तो वो भी होता है, दिमाग से भी काम करते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बैठे बैठे ही बहुत सारी चीज़ें एडजस्ट कर लेते हैं, और कुछ लोग होते हैं जो एफर्ट्स लगाते हैं और काम बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों की ज़रूरत ये है कि हम लोग ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट बनाएं। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट अगर आपकी कंट्री का डेवलप हो जाता है तो ऑटोमेटिकली आपके पास स्किल्ड पर्सन आएंगे, एक्सपोर्ट पर्सन आएंगे, एक्सपीरियंस पर्सन आएंगे, अगर ये लोग आएंगे तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन ग्रोथ करेगी। तो गवर्नमेंट पॉलिसीज के अंदर पहला पॉइंट ही आपको ये कहा है कि यहाँ पर आपको चेंजेस लाने हैं डेवलपमेंट के अंदर, डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज के अंदर, सैलरीज प्रॉपरली पे करो, उनको हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड करो, उनको वर्किंग कंडीशन अच्छा दो, ये सब अगर आप अच्छा करोगे तो आपकी बिजनेस आगे ग्रोथ करेगी। पॉइंट नंबर 6 इज मार्केट ओरिएंटेशन। जब मार्केट ओरिएंटेशन की बात करते हैं तो अर्लियर फर्म्स फॉलो प्रोडक्शन ओरिएंटेड मार्केट ऑपरेशंस, टुडे फर्म प्रोड्यूस दोज गुड्स एंड सर्विसेज एज पर रिक्वायरमेंट ऑफ द कस्टमर।
पहले मार्केट ओरिएंटेशन की हम लोग बात कर रहे हैं अब, तो गवर्नमेंट मार्केट ओरिएंटेशन कैसे हो गई। पहले के दौर में क्या होता था कि प्रोड्यूसर जो बनाता था वो कस्टमर को खरीदना पड़ता था, लेकिन आज का सिचुएशन ऐसा हो गया है जो मॉडर्न एनवायरमेंट जो बना उसके अंदर क्या हुआ, कस्टमर को जैसा प्रोडक्ट चाहिए वैसा प्रोड्यूसर ऑफ प्रोडक्ट और सर्विसेज प्रोवाइड करता है। तो मार्केट ओरिएंटेशन में पहले क्या होता था, पहले कस्टमर्स के पास चॉइस नहीं होती थी, अब क्या है, अब कस्टमर्स के पास चॉइसेस हैं और उस चॉइसेस की वजह से ही कंपटीशन चेंज होते ही रहता है। आप देख सकते हो कि जो टेक्नोलॉजी लैपटॉप्स के रिलेटेड थी वो मोबाइल में आ गई, मोबाइल से अब साउंड सराउंडिंग्स में आ गए, फिर बाद में धीरे धीरे वो टेलीविजन की तरफ भी बढ़ने लग गए। तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज के अंदर ऑप्शंस आ गए हैं, मोबाइल के अंदर कितने सारे ऑप्शंस हैं, और ऑप्शंस के साथ में हाई क्वालिटी प्रोडक्ट भी आपको मिलता है, ऑप्शंस मिलते हैं, फीचर्स मिलते हैं। तो ये सब क्या है, मार्केट ओरिएंटेड, मार्केट में जिसको जैसी डिमांड है उसी डिमांड के हिसाब से प्रोडक्ट प्रोड्यूस होता है। पॉइंट नंबर 7 इज लॉस ऑफ बर्डनिंग या रिड्यूस ऑफ बर्डनिंग सपोर्ट टू द पब्लिक सेक्टर। पब्लिक सेक्टर को पहले 1991 में बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता था, प्राइवेट सेक्टर को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं मिलती थी, लेकिन जब 1991 आया और उसके बाद में जब गवर्नमेंट पॉलिसीज फ्रेम हुई तो उसके अंदर गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर जो है वो पब्लिक सेक्टर को धीरे धीरे उन्होंने रिड्यूस करना शुरू किया और प्राइवेटाइजेशन को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना शुरू किया। तो यहाँ पे आपको दिया है द बजटरी सपोर्ट गिव्स अब द सेंट्रल गवर्नमेंट टू द पब्लिक सेक्टर हैज डिक्लाइंड इन टू द कंसिडरेबल एग्जिस्टेंस। Thus, in order to survive, the public sector has to be more effective, generated their resources and profit. Budgetary support central government देती तो थी, लेकिन public sector को market में survive करने के लिए profit बनाना पड़ता था, और profit बनाने के साथ साथ में उनको effective resources भी करने पड़ेंगे या optimum utilization of resources properly करने पड़ेंगे। और प्राइवेट सेक्टर तभी ही पॉसिबली सरवाइव कर सकता है जब वो प्रॉपरली रिसोर्सेज का इस्तेमाल करेगा और कस्टमर के नीड्स को फुलफिल करेगा तो मार्केट में ऑटोमेटिकली सरवाइव कर सकता है। सो हमने जो जो पॉइंट्स देखे हैं उसको मैं एक बार खाली पॉइंट्स खाली बताऊंगा क्या क्या हमने देखा है। तो पहला पॉइंट हमने देखा इंक्रीजिंग कॉम्पिटिशन, दूसरा पॉइंट हमने देखा मोर डिमांडिंग कस्टमर्स, थर्ड पॉइंट हमने देखा रैपिड चेंज इन टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट, फिर बाद में हमने फोर्थ पॉइंट देखा नेसेसिटी ऑफ चेंज, फिर फिफ्थ पॉइंट हमने देखा नीड्स ऑफ डेवलपिंग ह्यूमन रिसोर्सेज, देन सिक्स पॉइंट हमने देखा मार्केट ओरिएंटेड, सेवन पॉइंट हमने देखे लॉस ऑफ बजटरी सपोर्ट टू द पब्लिक सेक्टर, या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं रिड्यूस ऑफ बर्डन बजटरी सपोर्ट ऑफ द पब्लिक सेक्टर। इतना हमने आज देखा। We have completed our revision part and chapter revision is over. That's it for today. Thank you.